हेलो दोस्तों, आप लोग देख सकते हो आज हम माता जी गए और यहाँ पे गाड़ी ऊपर लेके आने की पूरी सुविधा है, रास्ता बना रखा है। आप कभी भी आओ तो गाड़ी ऊपर लेके आ सकते हो। ये हमारा माँ भवानी का मंदिर है। ये ऊपर फुल जगह बना रखी है, आराम से गाड़ी खड़ी हो जाए और फुल जगह बना रखी है। और ये रास्ता है नीचे से आने का, आराम गाड़ी ट्रैक्टर टेलर सब आ जाते हैं, मारुति फोर व्हीलर कुछ भी। और ये हमारा माँ भवानी का मंदिर एक नंबर, देखने लायक नज़ारा है यहाँ पे, एक नंबर नज़ारा। आप लोगों को अंदर से भी दिखाऊंगा मंदिर कैसा है, उससे पहले देख लो यहाँ का नज़ारा देख लो। पिंजर कट लग गया।